Good morning, children. This is our social studies class. Hope you all are doing well. Children, today we are going to read and understand chapter 7, Homes of Animals. So open your book at page number 28. Children, in previous class we have read about different types of homes where we human live. Now, in this chapter, we are going to know about different types of homes of animals. Okay? So, different animals live in different types of homes. So, let's read the chapter and understand. The place where an animal lives is called its habitat. So, what is habitat? The place where an animal lives is called its habitat. Different animals live in different places. Some animals live on land. So these are the animals. These are some of the animals. Those live on land. So what are the animals? Deer, tiger, cat, elephant. So children, these animals live on land. Some animals like bird, monkey, squirrel, live on trees. Okay, some animals live in water like fish, crab, seahorse, octopus. Some animals can live on land as well as in water. Okay, so tortoise, frog, duck, crocodile, these are the animals that can live both on land and in water. Okay. Next page. Wild animals. Wild animals live in the forest. They live on land, on trees, and in water. Some wild animals make their own homes. Rabbits and moles make burrows. Birds make nests. Bees make hives. So children, wild animals are those animals, are the animals that live in the forest. Some of them make their own nests, okay, own home. So some wild animals find a place to live in. A lion finds a cave. An owl finds a hollow of a tree. Hollow of a tree, you can see here. A snake too finds a hole in the ground to live in. So some animals make their own home and some animals find a place to live in. Okay. Animals like elephant, deer, giraffe, etc. wander in the forest. These animals wander in the forest. They don't make any home. Next page. Some animals like dogs, pet animals and domestic animals. Some animals like dogs, cats and birds are kept as pets in our houses. They are our companions. They also help us in many ways. Our dog guards our house. So these types of animals which we keep in our home, these are called pet animals like dogs, cats, parrot. Okay, so these are called pet animals. Some animals are useful for us. They live with us. They are called domestic animals. They give us milk, meat, eggs and wool. Some of them carry loads for us. These are called domestic animals. Domestic animals are very useful to us. Okay, we should take care of the animals we keep. So children, if we keep an animal as pet, then we should take care of the animal. We build homes for them, hens live in coop. You can see here, hens live in coop. Sheep live in barbed area.
You can see in the picture, barbed area is the area surrounded by some kinds of fence. Cows live in shed. Horses live in stable. Parrots live in cage. Dogs live in kennels. Fish live in aquarium. So children, we should take good care of our pet animals. We should feed them properly and we should make home for them. So this is the chapter children. इस चैप्टर में हम लोगों ने देखे कि एनिमल्स के डिफरेंट एनिमल्स के कैसे डिफरेंट डिफरेंट होम होते हैं. जैसे कि कुछ एनिमल्स जो लैंड में ही रहते हैं, जैसे डियर, टाइगर, कैट, एलिफेंट और भी बहुत एनिमल्स हैं. तो उनमें से ये चार एनिमल्स को पिक्चर दिया गया है. तो ये एनिमल्स क्या लैंड में रहते हैं. कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो कि ट्रीज़ में रहते हैं, उनमें से कुछ क्या है, बर्ड, मंकी, स्क्विरल. कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं कि जो वाटर में रहते हैं, जैसे फिश, क्रैब, गोल्ड फिश, सी हॉर्स, ऑक्टोपस, डॉल्फिन. ओके, तो ये सब क्या होते हैं, वाटर में रहते हैं. कुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं जो कि वाटर में भी रह सकते हैं, लैंड में भी रह सकते हैं. ठीक है, इनके अलग एक नाम होते हैं, आप लोग आगे क्लासेस में सीखेंगे. तो ये एनिमल्स के में से कुछ एनिमल्स का नाम आपको ज़रूर याद रखना है, जैसे कि टॉर्टोइस, फ्रॉग, डक, क्रोकोडाइल. ये दोनों जगह पे ही रह सकते हैं. वाइल्ड एनिमल्स हम लोग किन एनिमल्स को बोलेंगे, जो एनिमल्स फॉरेस्ट में रहते हैं, उनमें से कुछ अपना घर बना लेते हैं, होम बना लेते हैं, और कुछ क्या करते हैं, कोई जगह ढूंढ के रह लेते हैं. ठीक है, तो जैसे देखो, रैबिट अपना घर बनाते हैं, बर्ड्स नेस्ट बना लेते हैं, पर कुछ ऐसे एनिमल्स जैसे कि लायन के घर का नाम डेन होता है, वो एक केव फाइंड करके उनमें उस पर रह जाते हैं. ठीक है, स्नेक होल में रहते हैं. आउल एक ट्री के हॉलो पार्ट में रहते हैं. और कुछ एनिमल्स जो है कि अपना होम नहीं बनाते, जैसे डियर, एलिफेंट, जिराफ, ये सब अपने होम नहीं बनाते हैं. कुछ ऐसे भी एनिमल्स हैं जिनको हम लोग अपने घर पे रखना पसंद करते हैं, जैसे कि डॉग, कैट. और डॉग तो हमारे घर को गार्ड करने में भी हेल्प करते हैं. तो ऐसे एनिमल्स का नाम क्या है, पेट एनिमल्स. ओके, और कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो हम लोग इसलिए रखते हैं कि वो बहुत ही यूज़फुल है, जिससे हम लोगों को मिल्क, मीट, एग, ऊल, ये सब कुछ मिलता है. तो ऐसे एनिमल्स को हम लोग बोलेंगे डोमेस्टिक एनिमल्स. ओके, डोमेस्टिक एनिमल्स. तो नाम आप कुछ डोमेस्टिक एनिमल्स का याद रखिए, कुछ पेट एनिमल्स का. ठीक है, और अगर हम लोग पेट एनिमल्स को पेट बना के रखें, तो हमारा ड्यूटी है कि एनिमल्स का हम लोग अच्छे से केयर रखें, एनिमल्स को टाइमली हम लोग फूड दे और एनिमल्स के लिए घर बनाए, उसको बात कराए. ओके, तो ये सब हम लोगों को ध्यान रखना चाहिए. सो चिल्ड्रेन, रीड दिस चैप्टर ट्वाइस एंड नाउ यहाँ पे एक काम आप लोगों को दिया गया है, इसको आप लोगों को करना है. पेस्ट पिक्चर्स ऑफ एनी टू एनिमल्स ऑफ द फॉलोइंग काइंड्स. ये डिफरेंट काइंड्स के एनिमल्स का नाम यहाँ पे बारे में लिखा गया है. आपको हर एक टाइप के एनिमल्स में से टू पिक्चर्स पेस्ट करने हैं. ओके, ये करना है आपको सोशल स्टडीज कॉपी में. सो चिल्ड्रेन, यू हैव टू पेस्ट पिक्चर्स ऑफ टू एनिमल्स ऑफ ईच काइंड, लाइक एनिमल्स विच लिव ऑन लैंड. तो लैंड में रहते हैं, ऐसे कोई भी दो एनिमल के आपको पिक्चर यहाँ पे पेस्ट करना है और उस एनिमल का नाम लिखना है. और ये लिखना है, जैसे आपने टाइगर का पिक्चर पेस्ट किए और लिखना है टाइगर लिव्स ऑन लैंड. ओके, फिर आपने डियर या फिर एलिफेंट के पिक्चर पेस्ट किए. ये पिक्चर आप लोगों को स्टेशनरी शॉप में मिल जाएगा, और अगर किसी कारण ना मिले तो आप लोग बुक को ज़ेरॉक्स करके भी, वहाँ से कट करके भी पिक्चर पेस्ट कर सकते हैं. ये अगर अभी पॉसिबल नहीं है, आपको जब भी पॉसिबल होगा तब ये काम आप लोग कर लेना. ओके, अभी पॉसिबल नहीं होगा आपको तो अभी इसको छोड़ दीजिए, ये वर्क आप लिख के रखिए. नेक्स्ट जब भी आपको पॉसिबल होगा, बिफोर सबमिटिंग योर कॉपी, कंप्लीट दिस वर्क. ओके,
तो हर एक काइंड के एनिमल्स में यहाँ पे जो जो लिखा है, एनिमल्स विच लिव ऑन ट्रीज, ऐसे दो एनिमल का यहाँ पे पिक्चर पेस्ट कीजिए कॉपी में, ऐसे करके इसको कंप्लीट कीजिए। नेक्स्ट, इन योर स्क्रैप बुक दिस इज एक्टिविटी गिवन इन द पेज, you can see page 32, here you can find the activity given here, so you have to complete this also. So read this in your scrapbook, paste pictures of fastest animal, fastest flying bird, tallest animal, heaviest animal, birds which cannot fly, okay, biggest bird. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कॉमा है बिटवीन ईच काइंड्स, तो आपको क्या करना है, ये ऐसे एनिमल्स का पिक्चर आपको स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है। कैसे एनिमल्स, फास्टेस्ट एनिमल, फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड, टॉलेस्ट एनिमल, हेवीएस्ट एनिमल, बर्ड्स विच कैनॉट फ्लाई और बिगेस्ट बर्ड। तो इतने देखो, इतने तरह का यहाँ पे बताया गया है। ये एनिमल को आपको पहले फाइंड आउट करना है कि ये कौन एनिमल है, कौन सा एनिमल है, फास्टेस्ट एनिमल है क्या, ठीक है, पहले वो ढूंढ के निकालिए। यू कैन टेक हेल्प ऑफ योर पेरेंट्स और योर एल्डर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, ओके, या फिर आप सर्च भी कर सकते हैं इंटरनेट में। तो ये आप लोग पहले फाइंड आउट कीजिए कि फास्टेस्ट एनिमल है क्या, फास्टेस्ट फ्लाइंग बर्ड है क्या, ठीक है। तो ये सब पहले आप लोग खुद ढूंढिएगा, फिर उसके पिक्चर आप पेस्ट कीजिएगा। बुक से अगर आपको मिल जाए तो बुक से भी आप लोग ज़ेरॉक्स करके उसको पेस्ट कर सकते हैं, नहीं तो पिक्चर आपको दुकान में मिल जाता है, वहाँ से ख़रीद के भी पेस्ट करके स्क्रैप बुक में इस एक्टिविटी को कंप्लीट कीजिएगा जब भी पॉसिबल होगा, बिफोर सबमिटिंग योर कॉपी, ओके। सो कंप्लीट दीज टू एक्टिविटीज़ and read the chapter twice. In our next class, we will complete the exercise of this chapter. Thank you.